अस्सलाम वालेकुम जी भाई। नया सफ़र शुरू हो चुका है। नए सफ़र में यहाँ पहुँचा हूँ मैं रात को, और इस वक्त भी स्नो हो रही है, फ्रीजिंग स्नो हो रही है। पहले जो पिछले 3-4 दिन जो गुजरे हैं वो तो मगर 4 से 5 दिन जो गुजरे हैं वो तो बहुत ज़्यादा जो है यहाँ पे तूफ़ान आया था बहुत ज़्यादा, तो वो तो वेदर बहुत ज़्यादा ख़राब था। तो 4-5 दिन हम लोग आ फिरे, काम पे नहीं गए। स्टॉर्म आया था बहुत हैवी किस्म का, तो उसमें तो हम लोग काम पे नहीं गए। अभी हम पहला दिन है, आज काम पे आए हैं, और अभी भी देखिए नीचे पूरा स्नो ही स्नो है। और भाई अभी काम तो करना है, किसी भी हालत में काम तो करना ही रहना है, लेकिन ये है कि अपने आप को सेफ साइड पे रख के काम करते रहना है। ये मैंने नाइट में लगाया था आके, और एम्प्टी हो गया, मैं पेपर लेके आ गया हूँ। लेकिन मुझे डाउट ये है कि इसके अंदर कुछ सामान पड़ा हुआ है, कुछ सामान इसके अंदर रह गया है, क्योंकि जो मैंने पेपर लिए हैं उस पेपरों पे यही लिखा है कि कुछ जो मटेरियल है वो या तो वो रिजेक्ट हो गया है या कुछ ना कुछ मसला बना है। खैर वो तो भी जब थोड़ा सा ट्रेलर को रिमूव करूँगा, आगे जाऊँगा, मुझे पता चलेगा कि क्या सिचुएशन है। ये देखिए मैंने कहा था मुझे डाउट है कि कुछ सामान उन्होंने छोड़ दिया। यही हुआ कि ये मैंने यहाँ से निकाला 21 नंबर से, और ये थोड़ा सा सामान उन्होंने छोड़ दिया है। अब ये बड़ा मसला है, अब चेक करते हो ऊपर चढ़ के कि ये सामान उन्होंने क्यों छोड़ा। भाई जूसेस वगैरह ज़्यादा नहीं है, थोड़े से ही हैं, ये तो उठा के गाड़ी में ही रख लूँगा, मसला नहीं है। ये देखें जी, ये माल रिजेक्ट हो गया है। जब माल रिजेक्ट होता है, अब थोड़ा सा माल था, ये मैं आगे रख लूँगा। अगर ज़्यादा होता तो मैं निकाल नहीं सकता था, थोड़ा है तो ये रिजेक्ट करके मैं आगे ट्रक में रख लूँगा और जाके कंपनी में उतार दूँगा। सम टाइम ऐसा होता है ज़्यादा हो जाता है तो फिर ज़्यादा आप नहीं रख सकते, तो फिर दूसरी लोकेशन पे जाके आपने पिकअप लेनी है। रिजेक्ट माल का यही इशू आता है, बंदा फंस जाता है। तो ये ऑरेंज जूस और फ्रूट जूस और समथिंग है कुछ, तो ये माल जो होता है ये कंपनी नहीं रहती, क्योंकि थोड़ा सा स्टॉक है, लीक की जाए कुछ, तो थोड़ा सा ये रिजेक्ट होके तो लोगों के दोस्तों के घर में चला जाता है। हमेशा कुछ ना कुछ माल आता है कंपनी में भी, कभी रिजेक्ट होता है तो वो फिर कंपनी कहती है कि ले लो। तो ये बहरहाल पहले कंपनी से पूछेंगे क्या सीन है इसका, उसके बाद जो है होगा। अभी जी भाई ये सामान देखें, कुछ मैंने यहाँ रखा है, कुछ मैंने पीछे ना अपना बिस्तर विस्तर हटा के उसके नीचे रखा है। तो यार यकीन माने ज़्यादा पैकेट तो नहीं थे, लेकिन पीछे से आगे लाने में ना मेरे कपड़े ज़्यादा अच्छे पहने हुए थे। ये देखिए बाहर स्नो हो रही है, ठीक है, और पूरा मैं पसीना आ गया। ज़्यादा कपड़े पहनने से ना मुझे खुद पसीना आ गया, और यही होता है प्रॉब्लम बंदे को, जब पसीना ज़्यादा आ जाए तो फिर वो चांस होता है कि बंदे को बुखार ना हो जाए अगर हवा लग गई तो। और मुसलसल स्नो हो रही है, और एक नई मुसीबत हमारे सर पड़ गई है, ई लॉग बुक। अभी ई लॉग बुक में देखिए मैंने ऑन ड्यूटी डाली 10 मिनट, ठीक है, इसको अनलोडिंग में डाला हुआ है, क्योंकि मैं सो रहा था तो उस वक्त अनलोडिंग हो रही थी। अभी मुझे कम से कम 15 से 20 मिनट अनलोडिंग डाल के ही यहाँ से रिमूव होना है। बहरहाल चलें, कोई नहीं, अभी थोड़ा टफ टाइम है, टफ टाइम आ रहा है, स्नो भी बाहर बहुत ज़्यादा है, सामान भी रिजेक्ट हो गया, ई लॉग बुक लग गई। कभी कभी इंसान मुश्किलें पड़ती हैं, फिर उस मुश्किल से इंसान निकलता है, फिर ईजी होता है। तो फिलहाल थोड़ा सा टफ टाइम चल रहा है, लेट्स सी, देखते हैं क्या होता है। खैर कोई नहीं, ये ट्रक ड्राइविंग पार्ट ऑफ द हिस्सा है, और कभी कभी हम लोग बहुत तंग पड़ जाता हूँ मैं, लेकिन फिर थोड़ा सा अपने आप को कहता हूँ कि नहीं यार कोई नहीं, खैर है, कर लूँगा, इशू नहीं है, और फिर इंसान कर लेता है। तो कहते हैं हर मुश्किल के साथ, मुश्किल के बाद आसानी है। हाँ जी, ये देखे जी स्नो पड़ती जा रही है और स्नो रुक नहीं रही, और मैं यहाँ पे पहुँचा हूँ अभी, यहाँ पे कॉफ़ी पीने के लिए। तो हर तरफ जो है ना सब वाइट ही वाइट है, और वाइट तो फिर मसला बनता है ना, अभी फिर ट्रक की स्पीड वो नहीं रहती, स्लो चलना पड़ता है। और ये देखें ना, यहाँ फिर पार्किंग का भी मसला होता है, पार्किंग भी लेनी है। अब यहाँ तो चलो अच्छा मुझे एक पार्किंग मिल गई है ये, और काफ़ी शाफ़ी पियेंगे, थोड़ा वॉशरूम जाएंगे, और फिर चल पड़ेंगे स्लो। स्पीड नहीं है, आप यहाँ बाहर देखें ना, मैं आपको थोड़ा बाहर का दिखाता हूँ मंजर, तो थोड़ा सा आपको आइडिया हो जाएगा। ये तो थोड़ा वाइपर कर लिया, ये देखें ना स्नो पड़ रही है, आप खुद ही अंदाज़ा लगा लें। स्नो रुकने का नाम नहीं ले रही, फिर भी स्नो कम है,
स्पीड से नहीं है। अगर बहुत ज़्यादा स्पीड से हो तो फिर आप ड्राइव नहीं कर सकते। तो अभी मेरा सफ़र थोड़ा सा रहता है, लेकिन मैं अभी यहाँ से काफ़ी शफ़ी चाय लेके फिर आगे का सफ़र जो है ना स्टार्ट करूँगा। और ये जूसेस मेरे साथ ही चलेंगे कंपनी तक। हाय हाय, चले जी काफ़ी पकड़े जी। भाई ये देखे जी, स्नो पड़ती जा रही है और नीचे आया चाय काफ़ी लेने के लिए। और अपना ज़रा होगा पीछे स्नो तो क्या सिचुएशन चल रही है, पूरा जो है ना हाल बेहाल है। ये देखिए जहाँ तरफ जाएंगे सब स्नो ही स्नो है हर तरफ। ये पीछे चेक करें तो अभी स्नो चलती जा रही है। अभी स्नो का सीज़न है तो स्नो ही होगी, ऐसा नहीं है। ये आप चेक करें इधर से, आपको फील होगी स्नो कैसी स्पीड से हो रही है। ये आप देखें। तो खैर अभी अंदर चलते हैं, यहाँ से कुछ चाय काफ़ी का अरेंज करते हैं पहले। यहाँ शूज़ साफ करें फिर अंदर घुसें। तो चलें चाय वाय लेते हैं। ये देखें पीछे अंदर का एरिया सारा क्लीन होता है, साफ़ होता है, वार्म होता है। सबसे पहले वॉशरूम यूज़ करते हैं भाई। ओके जी, ये हो गया जी हमारा टीम होटल। हमारा कहते सर्दियों का साथी है ये ये कॉफ़ी और यहाँ से बाहर वापस फिर वही सर्दी। सो ये तो चलेगा भाई, स्नो तो साथ ही चलेगी। खैर ये थोड़ा सा देख के चलना पड़ता है क्योंकि बंदा स्लिप ना कर जाए। तो अभी थोड़ा ब्रेकफास्ट होगी, नाश्ता वाश्ता करेंगे, उसके बाद ही सफ़र चलेगा। वो खड़ा जी 363 हमारा टाइगर, और टाइगर के साथ ही सफ़र चलता है। देखें ना जो है ना लाइट्स भी थोड़ी सी जो है डिम हो चुकी है, स्नो पड़ गया ना। तो एक दफ़ा जो है कभी भी बाहर आए लाजमी एक राउंड तो मैं ट्रक का ट्रेले का लेते ही लेता हूँ, चाहे कुछ भी हो। हालांकि ये खाली है लेकिन मैं एक दफ़ा तो इसका राउंड ज़रूर लेता हूँ, कुछ भी हो। सेफ साइड में यही होता है कि आप अपने आप को थोड़ा सा देख लें कि ट्रेले को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है या किसी ने बाद में कोई पंगा तो नहीं कर दिया। तो एक दफ़ा ज़रूर बाहर से देख लेते हैं, सब ओके है जी। ओके की रिपोर्ट है और चलते हैं वापस बैक टू ट्रक। मोस्टली हमारे जो ट्रक ड्राइवर्स हैं वो ज़रूर देखते हैं एक दफ़ा, बहुत कम लोग होते हैं जो नहीं देखते, लेकिन एक दफ़ा ज़रूर आप राउंड ज़रूर ले लें, काफ़ी चीज़ें आपको समझ आ जाती हैं, कुछ गड़बड़ तो नहीं हुई। इसको ओपन करते हैं। अभी नई लोकेशन पे आ गए हैं जी, और नई लोकेशन पे विदाउट ड्रॉप किया मैंने, और ड्रॉप करने के बाद ये देखें हालत। अब इसमें तकरीबन 2-1.5 फुट 2 फुट है, इसके अंदर नीचे कैसे जाया जाएगा ये भी क्वेश्चन मार्क है। तो पीछे देखें सुनो क्या हालत, कम से कम पीछे 2.5 फुट या 3 फुट है, और ट्रेलर ऊपर से भी पूरा भरा हुआ है। ये देखें ना हालत, यहाँ कैसे बंदा उतरेगा। बस किसी तरह से थोड़ा सा उसको उठाना पड़ेगा, मजबूरी है, दूसरा ऑप्शन नहीं है, काम तो करना पड़ेगा भाई। चले जी बंद करते हैं इसको, पहले इसका कुछ जुगाड़ करते हैं फिर आगे का। भाई वहाँ से ट्रेलर डाल के निकले हैं अभी। ये देखें वेदर जो है ना बहुत ख़राब हो रहा आस्ता आस्ता, क्योंकि स्नो हो गया बहुत तेज़। और ये आप देख लें क्या हालत करनी पड़ी है। और ये भी ऑन रूट आ गया ये वाला, और मेरा दिल है कि यही ऑन रूट पर थोड़ा रोक लूँ, थोड़ा वेदर को देख लें, पहले वेदर की क्या सिचुएशन है, वेदर के हिसाब से फिर आगे का डिसाइड करें। और मुझे लगता नहीं कल का ट्रिप लगेगा, लेट्स सी, कल का ट्रिप कल देखेंगे। अभी फ़िलहाल यहाँ पे रुक के वेदर को पहले एनालाइज करें। ये आ गया मेरा ऑन रूट पे रुकते हैं और फिर वेदर को देख के आगे का डिसाइड करते हैं। मैंने तो यहाँ पे रोक दिया आके ट्रक को, और स्नो काफ़ी तेज़ हो गई है, और रोड पे आपने देख लिया। ये सामने देखिए क्या सिचुएशन बननी पड़ी है। तो अभी तो सफ़र मेरा बहुत बाकी है, सफ़र अभी 5 घंटे बता रहा है, और ये 5 घंटे में नहीं होगा, कम से कम 6-6.5 घंटे में होगा, स्नो की वजह से जो है ना सफ़र बढ़ेगा। तो ये देख रहे साथ में ये वाले भी ट्रक शक सब खड़े आगे खड़े हो गए आना।
अब देख लें स्नो की स्पीड जब चेक कर लें खुद ही। तो ये तकरीबन 300 से लेके 250 से 300 किलोमीटर तक स्नो है, उसके आगे नहीं है। और ये भी आप इधर चेक करें क्या बना हुआ है, देखें पूरा वाइट हुआ है, हर तरफ वाइट ही वाइट। और मुझे विंडो भी क्लीन करने हैं, बड़े कफा भी ले आते हैं, फिर विंडो भी आके क्लीन करने हैं और सारा कुछ क्लीन करके उसके बाद ही सफ़र शुरू किया जाएगा आगे का। लेकिन देखते हैं क्या होता है। नहीं भाई वेदर तो भाई ऐसे ही चलेगा फ़िलहाल, और मुझे लगता है कि निकलना पड़ेगा क्योंकि वेदर मुझे बता रहा है 4-5 घंटे ऐसे ही है। तो यही 4-5 घंटे में आस्ता आस्ता चलता रहूँगा, तो सफ़र कहीं ना कहीं जाके क्लोज़ हो ही जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। जी भाई स्नो तो भाई साथ साथ चलती रहेगी और सफ़र भी साथ साथ चल रहा है, क्योंकि सफ़र आप अब स्नो में आपको पता है कि स्नो पड़ रही है, तो आप इसका आपके पास दूसरा ऑप्शन है नहीं कि आपने चलते रहना है, कभी ज़्यादा स्पीड से कभी कम स्पीड से। जैसे अभी स्नो यहाँ ख़त्म हो चुकी है और रोड काफ़ी क्लियर है और मेरी स्पीड ठीक जा रही है इस वक्त। और कभी कभी आपको देखें ना, जैसे आज का दिन था वो मेरा बहुत टफ गुजरा, वो जो कुछ मटीरियल कैंसिल हो गया वो उठा के सारा वापस आगे रखा क्योंकि इधर शिफ्ट किया, लेकिन वो इतना ज़्यादा नहीं था तो इजीली मैंने कर लिया। अगर वही ज़्यादा तादाद में होता तो फिर मुझे कहीं पे कंटेनर लेके जाना, वहाँ छोड़ना पड़ता, वहाँ से खाली जाना पड़ता, तो एक अच्छा खासा सफ़र बन जाता। तो कभी कभी आपको अपनी चीज़ को खुद करने के लिए आप क्या करते हो कि आप अपना काम खुद करके बाकी चीज़ को सॉर्ट आउट करते हो। तो ठीक है जी, आज का सफ़र को यहीं पे क्लोज़ करते हैं और अभी मैं जा रहा हूँ वापस यार्ड में। यार्ड से मुझे नया ट्रेलर मिलना है तो नए सफ़र पे निकल पड़ेंगे, क्योंकि वेदर कल का भी स्नो है लेकिन कम है, ज़्यादा नहीं है। और फिर आगे हॉलीडेज़ आ रही हैं तो उस पर दिन गुजर जाने हैं, तो फिर इसलिए मैंने कहा था 2 ट्रिप यहाँ पे लग जाएँ। तो ठीक है भाई, जितने मेरे पास इंफॉर्मेशन होती है मैं शेयर करता हूँ। मेरे पास ये व्हाट्सअप आपके पास आ रहा है, ये व्हाट्सअप पे आप आ जाए, लिंक पे आ जाइए। और यहाँ पे मेरे पास काफ़ी लोग हैं, बात होती रहती है। और उसके बाद जो है इंस्टाग्राम है, वहाँ पे आइए, मैसेज करते हैं लोग, काफ़ी लोग रब्ते में रहते हैं, बात होती है, तो दूसरे लोग भी इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं। तो आप भी व्हाट्सएप ग्रुप में भी आ जाइए और इंस्टाग्राम में भी आ जाइए, तो बात आपसे होती रहेगी। ठीक है जी, अभी इस वीडियो को यहीं पे क्लोज़ करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें, वहाँ आप कंजूसी ना करें। थोड़ी सी कंजूसी बहुत लोग कर रहे हैं, लेकिन चलें कोई बात नहीं। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी रात शाम हो चुकी है और मैंने कहा चलो वीडियो को यहीं पे चलते चलते ही क्लोज़ कर लेते हैं। ठीक है जी, अपना ख्याल रखिएगा जी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।